सिर पर होनी जब आई है, सिर पर होनी जब आई है, सुवन खाला की बहना को पंचवटी से आई है। दशानन की बहन सुपर्णा पंचवटी में आई आकाश मार्ग से, उड़ना भी जानती थी। जैसे पक्षी उड़ते हैं उसी भेष में वो देखती थी कि कौन आ रहा है कौन जा रहा है। उस समय भगवान सुबह का व्रत था जो लक्ष्मण जी ने उनके लिए संध्या बंदन के लिए बहुत सुंदर समुद्र बनाया, जिसके राम जी ध्यान मग्न होकर के बैठे थे और इस देव का ध्यान